टॉप 3 रेफ्रिजरेटर जो छोटी इंडियन फैमिलीज के लिए बेस्ट है। 2 से 3 लोगों की फैमिली के लिए 200 से 250 लीटर का फ्रिज बहुत होता है और यहाँ साइड बाय साइड डबल डोर जाने की तो सोचना भी मत। थर्ड में है वर्लपूल का ट्रिपल डोर रेफ्रिजरेटर। ये 235 लीटर का रेफ्रिजरेटर है जो छोटी फैमिली के लिए बेस्ट है और इसमें 2 नहीं 3 डोर मिलते हैं। टॉप में फ्रीजर, बीच में मेन आइटम एंड लास्ट में वेजी ड्रॉअर। वर्लपूल इसमें प्रोडक्ट में 1 साल और कंप्रेसर में 10 साल की वारंटी देता है और ये अभी करीबन 27,000 का है। सेल में इससे 1 रुपए भी कम मिले तो उठा लेना। सेकंड में है LG का 242 लीटर रेफ्रिजरेटर। LG बहुत पुराना, ट्रस्टेड एंड लॉन्ग लास्टिंग ब्रांड है और उनका ये रेफ्रिजरेटर 2 से 3 लोगों के लिए बहुत अच्छा है। प्लस अगर आप पार्टी लवर हो तो इसमें डोर कूलिंग एक्स्ट्रा दी हुई है, मतलब आपकी बॉटल्स हमेशा ज्यादा ठंडी रहेगी। इसमें लगभग 75% फ्रिज और 25% फ्रीजर स्पेस है, तो ये नॉन वेज या वेज फैमिली दोनों के लिए बढ़िया है। और इसका प्राइस भी वर्लपूल से 2000 कम है जो कि 25,000 रुपीज का, और सेल में इससे भी कम मिलेगा। और फर्स्ट में है सैमसंग का 236 लीटर रेफ्रिजरेटर। इसमें प्रोडक्ट में 1 साल बट कंप्रेसर में 20 साल की वारंटी मिलती है जो बाकी दोनों मॉडल से डबल है। ये 3 स्टार कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर है तो एनर्जी भी काफी सेव करेगा। वैसे दिखता भी बहुत ज्यादा मॉडर्न है, कोई भी किचन डिजाइन थीम के साथ अच्छा ही लगेगा क्योंकि हैंडल तक कंसील्ड है। इसको लगभग 28,000 लोगों ने 4.4 स्टार रेटिंग किया। करंट प्राइस 27,900। इससे कम अगर सेल में मिल रहा हो तो बिल्कुल भी मत छोड़ना। और ये तीनों फ्रिज स्क्रीन में टैग कर दिए तो ढूंढने की जरूरत नहीं, जाके तुरंत चेक कर लो।